अस्सलाम वालेकुम। आज एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक वो ये है कि बहुत ज़्यादा लोग ये चीज़ कंप्लेन करते हैं जब वो डाइट करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं। वो सबसे पहले यूट्यूब पे जाते हैं, गूगल पे जाते हैं, फेसबुक पे देखते हैं, वीडियोस देखते हैं। वो नंबर ऑफ़ व्यूज़ नीचे आ रहे होते हैं, 1 मिलियन व्यूज़, ये वाला वर्कआउट, ये वाली रेसिपी, ये वाले थिंग। वो नंबर ऑफ़ व्यूज़ पे चल रहे होते हैं। किसी के 2 मिलियन व्यूज़ है, क्योंकि ये क्लाइंट्स की मेरे पास प्रॉब्लम आती है। उसमें हो ये रहा होता है कि नॉर्मली क्लाइंट जब स्टार्ट करते हैं अपना कोई वर्कआउट, कोई डाइट या कुछ ऐसी भी एक्टिविटी, दे फील लाइक यार मुदस्सिर हमने यूट्यूब से देखा, वो ऐसी वर्कआउट कर रही थी, वो ऐसी डाइट कर रही थी, वो पीसीओएस की ये थी स्टोरी। देखो एक चीज़ मैं बताऊँ, क्लियर कट फैक्ट्स हैं, कुछ रियलिटी हैं। कभी भी इस चीज़ के ऊपर ना आ जाए कि फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर जिसकी सबसे ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि उसके अंदर रियलिटी फैक्ट्स विद राइट नॉलेज, विद राइट गाइडेंस हो। वो एक इन्फॉर्मेशन हो सकती है, लेकिन वो ट्रू बेसिस के ऊपर, एविडेंस बेस के ऊपर प्रॉपर नॉलेज फैक्ट्स नहीं हो सकते। वो वीडियो हिट हो सकती है, जिस तरह वीडियो हिट नॉर्मली होती है कि आप ये वाली रेमेडी इस्तेमाल कर लें, ये कर लें, ये 5 kg कैसे कम करना है, 2 kg कैसे कम करना है, टमी फैट कैसे कम करना है, पीसीओएस को कैसे ठीक करना है, ये वाले 30 डेज एक मंथ में कैसे कम करना है। इस तरह की वीडियोस वायरल होती हैं, लोग शेयर करते हैं, लोग देखते हैं और वो टोट के इस्तेमाल करते हैं। बट इन रियलिटी वो ट्रू 99% वो ट्रू फैक्ट्स नहीं होते। यूट्यूब पे आप जाते हैं, आपको बड़े ब्लॉगर्स नज़र आएंगे, यूट्यूबर नज़र आएंगे, वो आपको डिफरेंट हेल्थ न्यूट्रिशन की रेसिपी शेयर कर रहे होंगे, क्योंकि उनके व्यूज़ मिलियंस में होते हैं। कोई सेलिब्रिटी साथ में है तो वो मिलियंस में जा रहे हैं। दैट इज़ नॉट अ ट्रू एक्चुअली। और वो सिंपल गूगल से कहीं से देख के इट्स द मोस्ट कॉम्बिनेशन वही बना के वो बना रहे होते हैं। लोग व्यूज़ ज़्यादा करते हैं, तो नंबर ऑफ़ व्यूज़ को उसकी अथेंटिसिटी पे कभी भी ना जाए। नेवर एवर रिलाई ऑन अथेंटिसिटी के नंबर ऑफ़ व्यूज़ ज़्यादा हैं, उसके नंबर ऑफ़ लाइक्स ज़्यादा हैं, या उसके पता नहीं ये ज़्यादा हैं। तो इस चीज़ को माइंड सेट में चीज़ याद रखें। मेक श्योर कि इन चीज़ों को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करें कि फैक्ट्स और हैं। अब जिस तरह नॉर्मली इसकी मैं एग्जांपल ऐसे देता हूँ कि अब जैसे टमी फैट लूज़ करने की डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ है, एक्सरसाइज है, न्यूट्रिशन स्ट्रेटजीज़ हैं, साइकोलॉजिकल स्ट्रेटजीज़ हैं, स्ट्रेस मैनेजमेंट है। आपको एक वीडियो के अंदर कोई एक चीज़ पे रिलाई करके आपको सिर्फ एक शॉर्टकट या कोई मेडिसिन या डिटॉक्स आपको बेच रहा है और वो आपको लिखा हुआ है कि मैंने भी ऐसे किया और आप भी ऐसे करें, तो ऐसा कभी भी नहीं होता। वी हैव मिलियंस टाइम डिफरेंट फैक्टर, जेनेटिक डिफरेंट है, बॉडी डिफरेंट है, आपकी इन्वायरमेंट डिफरेंट है, आपका माइंडसेट डिफरेंट है, आपका मेटाबॉलिज्म डिफरेंट है, आपके जो रूटीन है वो डिफरेंट है, आपके थॉट डिफरेंट है। कैसे एक चीज़ एक दूसरे पे रिलाई कर सकते हैं? कभी भी नहीं। टू ट्राई टू अंडरस्टैंड कि मेक लाइफ सिंपल, डोंट जस्ट रिलाई ऑन दोज अनऑथेंटिक आइडियाज़, वीडियोज़। उनको रिलाई करने से पहले मेक श्योर कर लेंगे यार वो उसमें फैक्ट्स क्या हैं, रियलिटी क्या है, एविडेंस बेस्ड है, साइंस बेस्ड है कि नहीं, या जस्ट नंबर ऑफ लाइक की वजह से उसको हम यूज़ कर रहे हैं। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल रखें। आई होप ये मैसेज काफ़ी लोगों को क्लियर हो चुका होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग वीडियोस जब यूज़ करते हैं, देखते हैं, तो बहुत प्रॉब्लम करते हैं। रेमेडीज इस्तेमाल कर ली, डिफरेंट चीज़ें ट्रिक्स इस्तेमाल कर लिए, लिटिल फैक्ट्स के लिए इन्फॉर्मेशन ली, लेकिन बेसिक प्रॉब्लम के लिए आप अंकल गूगल को या अंकल यूट्यूब को, अंकल फेसबुक को सिर्फ ना यूज़ किया करें, सिर्फ उस पर रिलाई ना किया करें। आई होप ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। तो टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।